गाइज हम लेकर के आ चुके हैं आप लोगों के लिए एक बड़ा ही गाइज धमाकेदार पीसी बिल्ड। तो चलिए शुरू करते हैं गाइज। आज की वीडियो में आप लोग बताने वाला हूँ कि इस 45K के अंदर आपका जो कौन से बेस्ट कंपोनेंट्स आप ले सकते हो। तो गाइज सबसे पहले हम प्रोसेसर की बात कर लेते हैं। प्रोसेसर होने वाला है हम लोग का Ryzen 5 4500 जी है गाइज, ये आप लोग चीपेस्ट है और ये जो है गाइज आप लोगों को 6 कोर्स 12 थ्रेड ऑफर कर देता है। 8000 के आसपास इस प्राइस है और 3.6 गीगाहर्ट्ज से लेकर के 4.1 गीगाहर्ट्ज तक इसका मैक्स जा सकता है एंड बेस्ट चीप है, तो इसलिए इसी से आपको काम चलाना पड़ेगा। बाद में कैसे हम मदरबोर्ड ले रहे हैं इसकी बात की जाए तो ये गाइस 3200 मेगाहर्ट्ज को सपोर्ट करता है गाइस। हम लोग का प्रोसेसर भी और मदरबोर्ड भी दोनों ये सपोर्ट करते हैं, तो आपको गेमिंग में नो डाउट अच्छी परफॉर्मेंस मिलने वाली है। गाइस बात करें हम लोग अपने मदरबोर्ड की, तो गाइस ये जो मदरबोर्ड है हम लोग का, उसको मैं बता देता हूँ कि आप लोग अपने अमेज़ॉन के कार्ट के अंदर उसको कैसे लाएंगे, ठीक है ना। सो उसको अमेज़ॉन पे अगर आप लोग इसको सर्च करने जाएंगे कि भैया हमको गैलेक्स का, जैसे कि मैं इसको कॉपी पेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ कि भैया हमको गैलेक्स का मदरबोर्ड दिखाओ, तो फिर ये जो है ऐसा आप लोग को नहीं दिखेगा। मैं बताता हूँ कि गैस मैंने इसको कहाँ से ले आया है। आप लोग कलरफुल का देखने मिल जाए, लेकिन गैस कलरफुल जो है ये जो ब्रांड है ये गैस आप लोग मदरबोर्ड के बारे में ये इतना ट्रस्टेड नहीं है और इसकी सर्विस भी गैस कुछ अच्छी नहीं। गैलेक्स का गैस स्टोर भी है, रिपेयर आप लोग इसको करा सकते हो अगर कोई सा भी फॉल्ट आता है, इसके अंदर दिक्कत आती है तो। इसलिए गैस मैं आप लोग को गैलेक्स का ही रिकमेंड करूँगा। नहीं तो आप लोग जा भी सकते हैं गैस, नो डाउट उसके लिए भी, कलरफुल के लिए भी जा सकते हो गैस। वही दिक्कत है ना कि वही बात आ जाएगी ना कि ये वो 5224 का मिल रहा है, 699 का मिल रहा है। वही इस 400-500 के लिए आप लोग थोड़ा ऊपर नीचे कर रहे हो तो फ्यूचर में हो सकता है कोई दिक्कत आए। सो इसलिए गैलेक्स जो है ना गाइस ये एक वेबसाइट है, मतलब कि एक ट्रस्टेड है कंपनी। कलरफुल भी है गाइस, अच्छी कंपनी है, ये नहीं कहना हूँ कि वो अच्छी नहीं है, लेकिन मैं आप लोग यही रिकमेंड करूँगा कि आप लोग गैलेक्स की तरफ ही जाएँ। बात करें कि आप लोग इसको अपने अमेज़ॉन की कार्ट के अंदर कैसे लाएंगे, तो गूगल पे सर्च करिए भैया तो हमको गैलेक्स का B450 मदरबोर्ड दिखाओ। फिर गाइस हल्का सा नीचे आना है, यहाँ पर गाइस ऐसा कॉलम दिखेगा, यहाँ पर अमेज़ॉन की लिंक है, जो क्लिक करिए यहाँ पर आ गया गाइस, यहाँ से ऐड टू कार्ट कर लीजिए, ठीक ना गाइस। तो फिर अब जो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा कि कौन सा आपको SSD या फिर रैम लेना चाहिए। SSD की बात की जाए तो फिर किस आप लोग SSD लीजिएगा XPG की 500 GB। ओके गाइस, मैं एक हाथ से टाइप कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा स्लो हो गया है। तो इस यहाँ पर जब आप लोग को दो ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आप इसका RGB के साथ जाओ, कलरिंग वाला, मतलब ये RGB में मिल जाएगा एक, और एक जो है नॉन RGB मिल जाएगा। दोनों की सब चीज़ सेम है, बस इसके अंदर जो है लाइट्स RGB वगैरह देखने को मिलता है। तो नॉन RGB के साथ जाइएगा इस, क्योंकि SSD से कुछ उतना खास लुक नहीं आएगा आपका, ठीक है। तो फिर गाइस इसको जो हम लोग ऐड टू कार्ट कर लेते हैं, हो गया। अब बारी आती है कि हम लोग इस बिल्ड के लिए कौन सा रैम यूज़ करें। तो गाइस वही सेम कंपनी का जो है हम लोग रैम यूज़ करने वाले हैं, XPG का गाइस कौन सा 8 GB रैम हम लोग यूज़ करेंगे 3200 मेगाहर्ट्ज़ का। ये बहुत सही रैम है ये, और आप लोग ये जो इसका प्राइस भी बहुत कम है, ओनली ऑन 2058 रुपीज़ में आप लोग देखने को मिल जाएगा अमेज़ॉन पे। तो गाइस अमेज़ॉन की लिंक मैं इसलिए आपको दे रहा हूँ क्योंकि जो भी गाइस मतलब कि थर्ड पार्टी वेबसाइट्स होती हैं या फिर ऐप्स होते हैं आपके, जैसे कि MD कंप्यूटर हो गया, टेक PC 7 हो गया, ये सब जो है गाइस, जैसे कि टेक PC 7 से जो मान लीजिए कि आप एक बंडल ले भी सकते हो। MD कंप्यूटर में ये दिक्कत आ जाता है गाइस, उसका रिफ़ंड पॉलिसी है ही नहीं। और अगर गाइस मान लीजिए कि आपका प्रोडक्ट के अंदर कोई भी दिक्कत आ गए, यानी कि जो डिलीवरी गलत हुआ हो, उसके अंदर कुछ टूट गया हो, तो गाइस उसका जो है अगर आप लोग 2 दिन के बाद उस कांटेक्ट नहीं करते हो तो कुछ गाइस नहीं होगा, रिटर्न कुछ नहीं होगा गाइस। और हाँ गाइस रिटर्न करने के भी इनके कम चांसेस हैं। आपको गाइस खुद की आप रिस्क पे मंगवा रहे हो, तो गाइस रिस्क क्यों लेना भाई, रिस्क लेना ही क्यों भाई। जब हम लोग फुल पे कर रहे हैं अपना, तो आपको कम इतना तो ऑप्शन देना चाहिए ना कि भाई आप MD कंप्यूटर से, ये मुझे बहुत बेकार बात लगी, आपका कस्टमर भाई जब पैसा पे कर रहा है तो आप क्यों उसको रिफ़ंड नहीं दोगे उस प्रोडक्ट के लिए। खैर गाइस MD कंप्यूटर की बात छोड़ते हैं हम लोग, और हम लोग का आगे बढ़ते हैं अपने PC बिल्ड में।
बात की जाए कि कैसे हम लोग इस पीसी में कौन सा भी कैबिनेट यूज़ करना है, तो इस कैबिनेट हम लोग यूज़ करने वाले हैं चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से आने वाली OMG वाली के इस कैबिनेट। बहुत सुंदर कैबिनेट है गाइस, जिसके अंदर आप लोग जो है OMG मिलता है लिखा हुआ RGB में, और इस कलरिंग वगैरह भी चेंज होती है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आ गया हम लोग का OMG वाला। गाइस ये मेरे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि देख लीजिए आप लोग खुद देख लीजिए कैसा है। मेरे को बहुत सही लगता है। वो इस कैबिनेट तो आपके ऊपर है कि आप लोग कोई सा भी कैबिनेट ले सकते हो भाई, आपका पीसी बिल्ड। मैं तो बस आपको सजेशन दे रहा हूँ कि आपको ऐसा लेना चाहिए, नहीं ऐसा लेना चाहिए। आप लोग इस जेब्रॉनिक्स की तरफ भी जा सकते हो जो है इसका, ये भी गैस मुझे बहुत सही लगता है। इसके अंदर की आप लोग 4 फैंस देखने मिल जाते हैं, और इसका प्राइस भी वही है, इसी के अराउंड है 3000 के अराउंड दोनों मिल जाते हैं। लेकिन किस लुक्स की बात करें तो फिर मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगा लुक्स के मामले में। RGB भाई ले क्यों रहे हो, ताकि आपको लुक्स मिले ना, तो उसकी तरफ जाना अगर आप लोग लुक चाहिए। तो किस हम आगे बढ़ते हैं अपने मदरबोर्ड के, मतलब कि मदरबोर्ड बोल रहा हूँ, सॉरी, पावर सप्लाई के बारे में। तो इसके अंदर जो हम लोग PSU यूज़ करने वाला पावर सप्लाई यूनिट, वो होने लगा इस 500 वाट का, जो हम लोग बिल्ड तैयार कर रहे हैं इस ग्राफिक्स कार्ड के साथ है। घबराओ मत भाई, अभी ग्राफिक्स कार्ड भी लूँगा, ठीक है। तो जो हम लोग इस बिल्ड तैयार कर रहे हैं ना, उसको किस फ्यूचर के लिए सोच करके मैं किया हूँ। तो फिर फ्यूचर के लिए ये जो आपको 500 वाट अच्छा होगा, सही होगा। मान लीजिए आप लोग कोई सा भी जैसे अदर आपको कंपोनेंट अपग्रेड करना हो, प्रोसेसर अपग्रेड करना हो, कुछ भी करना हो, तो इसके लिए आप लोग 500 वाट जो है लेना ज़रूरी होता है। तो इस फ्यूचर का देख कर यहाँ पर आप लोगों को 107 रुपीज़ का कूपन भी एक मिल जाएगा, इसको कैसे ले लेते हैं। इसके लिए साइन इन करना मांग रहा है, ठीक है गाइज, आप लोग मतलब कि कर लेना, इसको अप्लाई कर लेना। तो ये 2000 में ही हो जाएगा। ऐड टू कार्ट कर लेते हैं इसको गाइस। अब बारी आती है हम लोग की मेन कंपोनेंट की, भैया कौन सा ग्राफिक्स कार्ड ले। अगर गाइस आप लोग बजट हाई है कि आप लोग बिना मॉनिटर के इसको तैयार करना चाहते हो, तो आप लोग जा सकते हो GTX 1660 की तरफ गाइस जा सकते हो, अगर आपको थोड़ा सस्ता मिले। जैसे कि अभी जो है प्राइस बहुत अप है, जैसे कि गाइस ये मेरे को 25 में मिल रहा है, तो फिर इसके साथ आप जा सकते हो गाइस। हाँ देख लीजिए गाइस, अभी जो प्राइस बहुत हाई है, आपका सीधे 48,000 पहुंच जाएगा। इसीलिए गाइस मैं इसको नहीं बोलूँगा, रिकमेंड नहीं करूँगा करने के लिए। वैसे भी गाइस अगर आप लोग 1080p में गेमिंग करनी हो तो 1650 भी गाइस बहुत सही ऑप्शन है। 1660 का मैंने इसलिए नाम लिया है ताकि गाइस फ्यूचर में अगर आप लोगों का ये थोड़ा सा प्राइस, अभी तो गाइस बहुत अप है, यहाँ पर गाइस आप लोग देखो 62,000 का मिले लिटरली गाइस। तो अभी जो प्राइस आई है, अगर ये इसका प्राइस नीचे आता है लाइक 20 में आता है, तो आप लोग जा सकते हो। अगर आपको बिना मॉनिटर के करना हो, तब मॉनिटर के साथ करना हो तो अभी के लिए मैं बता देता हूँ 1660 के जगह आप लोग 1650 की तरह जा सकते हो। ये बहुत से ग्राफिक्स कार्ड है लिटरली गाइस, मैं कह रहा हूँ बहुत से ग्राफिक्स कार्ड है। आपकी जो सारी गेम्स है उसको आप 1080p में खेल सकते हो। एंड अगर मान लीजिए जो कि ये जो है गीगाबाइट का मैं आप लोग बता रहा हूँ, इसके अंदर बस एक लेफ्ट है स्टॉक में, तो फिर अगर आप लोग बाई चांस ये नहीं मिल रहा तो आप लोग थोड़ा नीचे आएंगे एंड इनो 3 यहाँ पर मिल गया हम लोग को 14,947 में। तो ये इसका बचत करो भाई, 1,000 रुपीज़ की बचत कर लो। ये गाइस ये हो गया हम लोग का SSD हो गया ना, SSD हो चुकी है हम लोग की। अब गाइस बारी आती है कि मॉनिटर कौन सा यूज़ करें भाई, क्योंकि गाइस अगर आप लोगों को 1080p की गेमिंग करनी है, 1080p की गेमिंग करनी है तो गाइस 1080p दिखना भी तो चाहिए ना। तो इस कम से कम आप लोग 1080p मॉनिटर लेना। तो गाइस मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग ये ले लें गाइस एसर की तरफ से आने वाला गाइस एसर EK220Q 21.5 इंचेस का मॉनिटर है गाइस, 54.61 सेंटीमीटर। इसके अंदर गाइस आप लोग LCD पैनल मिल जाता है, 75 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है, HDMI पोर्ट देखने मिल जाएगा, आई केयर फीचर है, ब्लू लाइट सील्ड है, फीकरलेस एंड कम्फी व्यू ब्लैक में। और गाइस इसका जो मैक्स ब्राइटनेस है 215 निट्स,
75 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने मिल जाता है। तो इस गेमिंग के लिए एकदम लाजवाब है, क्या कहूँ इसके लिए भाई, शब्द नहीं है। तो गाइस यहाँ पर हम लोग का बिल्ड तैयार हो चुका है। 45,170 रुपीज़। अब गैस गो टू कार्ट, ठीक है ना गाइस। तो अब इससे सस्ता, मतलब कि इससे सस्ता भी हो सकता था ये, कि आप लोग इस मॉनिटर ले लोगे, जेब्रॉनिक्स की तरफ से आता है एक, आपको दिखा देता हूँ, जेब्रॉनिक्स मॉनिटर भाई, एक हाथ से टाइप कर रहा हूँ गाइस, इसलिए थोड़ा सा वो हो रहा है, स्लो टाइपिंग हो रही है। और जेब्रॉनिक्स का ये महंगा ये गाइस, ये वाला आप लोग ले सकते हो। एस 1080p नहीं है, 720p है, लेकिन तब भी ठीक है उस हिसाब से। या फिर अगर आप लोग को उससे मतलब है नहीं कि आपको क्या दिख रहा है, तो ये ले लो भाई 800p, उससे बेटर चाहिए थोड़ा सा तो ये ले सकते हो। अगर आप लोग डिज़ाइन से नहीं मतलब कि भाई कितना भी वो बिजलेस डिज़ाइन चाहिए हो, तो आप लोग यही थोड़ा महंगा आप लोग बजट करो। एंड जेब्रॉनिक्स का तरफ जाना चाहते हो तो ये ले लो भाई, 32 इंच नहीं, ये वाला बोल रहा हूँ, जो 8000 का है। आप लोग इसको भी फ्यूचर में ले सकते हो। तो गाइस ये जो हम लोगों ने बिल्ड बनाया है एकदम फ्यूचर प्रूफ है। एंड इसके साथ आप लोगों को 1650 मिल रहा है, और इस फ्यूचर में हो सकता है कि इसकी प्राइस जो है ये 40,000 तक गिर जाए अभी जो आगे आएगा गाइस। क्योंकि अगर आप लोग चाहते हो कि इस टाइम पे आप लोग लेना चाहते हो और चाह रहे हो इस 40,000 में रहे, तो फिर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना। जैसे कि ये जो हम लोग इस कैबिनेट ऐड किया है, इसको आप लोग इस जेब्रॉनिक्स की तरफ से आते हैं 2000 का वो ले लेना। एंड किस PSC ले लेंगे इस 450 वाट का। एंड किस कहाँ के हाँ, ये जो XPG का है इसी में का आप लोग 256 GB ले लेना। एंड इनो 3D का जो ये जो है इसी का आप लोग 1630 ले लेना 1650 की जगह। और मॉनिटर जैसे मैं आपको बताइए जेब्रॉनिक्स का कोई भी ले लेना। तो ठीक है गाइस, मतलब कि बहुत मेहनत लगती है गाइस आपके लिए वीडियो बनाने में। सबसे पहले रिकॉर्ड करो, फिर एडिट करो भाई, फिर डालो, तो इस मेहनत लगती है। तो प्लीज़ गाइस आप लोगों का एक लाइक बहुत मोटिवेट करता है। एंड गाइस ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद गाइस आप लोगों का, थैंक यू।